हेलो गाइस, विनी है फ्रॉम सनसराज। आज मेरे पास होंडा सिटी आई है हाईवेटेक। इसके अंदर मैंने फ्रॉम फ्रंट टिल बैक यानी कि यू कैन से कि डी कैट भी किया है इसको। सिर्फ टॉप वाला जो किलोमीटर इसमें एक्चुअली 2 कैट लगे होते हैं, एक आगे लगा होता है इंजन के पास, एक नीचे लगा होता है। सो मैं सिर्फ नीचे वाला रिमूव के ऊपर रिमूव नहीं किया, तो इससे यू कैन से डी कैट कर सकते हैं, डी कैट बोल सकते हैं इसको। ओनली हमने एक रिप्लेस किया है डी कैट करके 2.0 ऑन दी होल। पीछे पाइपिंग आई है, पीछे मेरा कस्टम एग्जॉस्ट विद डुअल टेप बहुत स्मार्ट क्रोम की लगा रखी है। तो फिलहाल ये गाड़ी स्टार्ट है, गाड़ी कोल्ड स्टार्ट है अभी। गाड़ी स्टार्ट रखा कि आवाज़ सुनते आवाज़ किस आती है। तो फिलहाल गाड़ी स्टार्ट के ऊपर आइडल पे ये साउंड है। तो गाइस यू कैन सी होंडा सिटी के अंदर मेरा एग्जॉस्ट कंपैटिबल होता है पॉप्स क्रैकर के साथ, तो कोई इशू नहीं आता कभी भी। कोई लोग सॉफ्टवेयर अपडेट कराते हैं, वो होंडा सिटी में ज़रूरत नहीं पड़ती। फ्रैंकली बताऊँ को पॉप्स क्रैकर चाहिए। ये सेटअप मेरा देखो कितने अच्छे पॉप्स क्रैकर्स आ रहे हैं। एक बार दोबारा आपको सुनाता हूँ कि पॉप्स क्रैकर कैसे आते हैं पूरे सेटअप का। एक बार दोबारा सुनाता हूँ उसके मैं। So guys, ये थे ऑन विद पॉप्स एंड क्रैकर सेटअप। बाकी इफ यू वांट एनी काइंड ऑफ एग्जॉस्ट विद नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक, प्लीज डू कॉन्टैक्ट अस। वी आर फ्रॉम सनसराज, कनॉट प्लेस। टेक केयर गाइस, टेक केयर।